दोस्तों पिछली वीडियो देखी होगी आपने, सॉरी देखी होगी, जिसमें हमने जो है शिप बनाई थी और उसे पानी के अंदर चलाना था। गाइस ये देखो, ये वही शिप है तो मैंने बना के तैयार कर लिया। एक बार आपको बता दूं गाइस, ये अल्टीना लगाया इसका हमने और ये बैटरी रखी है सर्किट है इसके अंदर। और गाइस देख सकते हो ये लाइटें जरी चल रही है और ये इसका जो है तो ये मोटर भी लगाई है इसके अंदर। गाइस देखो ये चलती भी है। तो हम अब क्या करने वाले हैं भाई, इधर मुझे दिखाओ गाइस, हम जो है इसको चलाने वाले हैं पानी के अंदर। ये देखो गाइस, ये जो है काफ़ी ज़्यादा पानी है यहाँ पे। इसके अंदर गाइस जो है फिश मतलब मछलियाँ वगैरह भी हैं, तो हम इसके अंदर ही चलाने वाले हैं। हम क्या करेंगे, इसको रखेंगे यहाँ। तो मैं जो है शिप को रख देता हूँ। तो ये गाइस मैंने रख दिया। अब देखो भाई बैक आ जाओ, शिप आगे जा रही है गाइस, देख सकते हो आप। और ये अभी पीछे को चलाएंगे। तब गाइस देखो पीछे को चल रही है। अब भाई इधर मैं भी हूँ, मुझे भी दिखा दो। तो गाइस देखो ये पीछे को जा रही है। अब ये बढ़ दूँगा मैं आगे वाला और ये आगे को जा रही है। तो गाइस देखो काफ़ी अच्छे से चल रही है शिप जो है हमारी। ये देखो तो गाइस ये देख सकते हो आप, ये पीछे को जा रही है, पीछे को ये पीछे को चल रही है। भाई ज़्यादा दूर चल जा रही है गाइस। ये तो थोड़ा पास लेके आते हैं। तो गाइस ये देख सकते हो पीछे को आ रही है, हवा चल रही है ना, पानी जा रहा है आगे को, बेचारी पीछे को नहीं आता। अरे भाई ये ज़्यादा दूर जा रही है, आगे को आ जाओ। तो गाइस ये आहिस्ता आहिस्ता आ रही है आगे को बस। ये आ रही है पीछे को, देख सकते हो गाइस आप। काफ़ी अच्छे से वर्क कर रही है जो हमारी शिप जो हमने बनाई थी। तो ये बस आ गई। अब जो है इसको इस तरीके से करना है कि ये पास आ जाए, आ जाए। तो गाइस ये देख सकते हो ये जो है ये आ गई हमारे पास। ये आ गई। अब इसे जो है पकड़ लेते हैं। तो गाइस वो बदला मेला कहता है कश्ती ज़्यादा दूर लेके जाओ, कहता है बीच में से मैं उठा लाऊंगा। भाई पक्की बात करो, बीच में से उठा लाओगे? हाँ। देख लो बीच में से उठा लाओगे? अगर दरमियान में जाके रुक गई, बीच में से उठा लाओगे फिर? तो ये गाइस पीछे को जा रही है, वहाँ पे जाती है तो उसे उठाते हैं। तो गाइस ये देख सकते हो भाई, कैमरा उधर कश्ती को दिखाओ। तो गाइस ये जो है ये देख सकते हो, आगे को आ जाओ। अब आगे को आ जाओ। तो गाइस थैंक यू। अगर आपको वीडियो पसंद आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। थैंक यू, बाय बाय, मिलेंगे नेक्स्ट। I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God